और क्या बात है? और कुछ बात नहीं है। मम्मा, क्या? मेरे पास और कुछ भी है। आपके पास और कुछ भी क्या है? अब मैं पढ़ाई कर लूँ। अब अपन फेविकॉल से ए बनाना है, ठीक है? अब इधर अब यहाँ से ना, ये क्या किया आपने? अब इधर से बनाइए। ये इधर हो गया। अब इधर से बना, इधर तभी अब मेरी बारी है। हाँ ठीक है, आपकी बारी। यहाँ से नहीं, यहाँ से ना। बस ज्यादा नहीं करो बेटा। हाँ बस हो गया। अब क्या होगा? ये बीच में, ये बीच में ऐसे, ठीक है? ये लो, अब ये वाला है ना, इसको सुनो, एक इधर चिपकाओगे, फिर एक इधर चिपकाओगे, जैसे ये बना है ना, चिपकाओ ए, ये इधर चिपकाओ, उधर साइड में, वहां नहीं, उठा करके यहाँ चिपकाओ। और एक और किधर चिपकेगा? एक और चिपकाओ, चलो लो, एक इधर चिपकाओ, सीधा करके। फेविकॉल से इधर करो ना। हाँ ऐसे लॉन्ग डालो। हाँ लॉन्ग लेकर जा, फिंगर से फैला लो। बस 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 बस, तो आप ज्यादा कर देते हो बेटा। जा रहे हो आप? नहीं, स्टंट नहीं करते छोटे बेबी। चलिए आइए नीचे। मैं अभी बड़ा हो गया हूँ ना। नहीं, आप अभी बड़े नहीं हुए हो बेटू। आप वहाँ से फॉल डाउन हो जाओगे ना। नहीं, मैं अभी भी बड़ा हो गया हूँ। नहीं सोना, आप अभी भी बहुत छोटे हो। चलो आओ नीचे। क्या? बारिश स्काई से आती है, क्लाउड से। हाँ हाँ। बारिश आने लगती है। अच्छा, जब ऊपर क्लाउड टकरा जाती है तो बारिश आने लगती है। हाँ, जब नल का पानी ऊपर चला जाता है ना, हाँ, तो बारिश आने लगती है। क्या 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 बताया आपने? इधर आके बताओ, इधर आके बताओ, क्या बताया आपने? नहीं, आप उधर से गिर जाओगे। किट्टू, यू विल फॉल डाउन फ्रॉम देयर सोना। अरे कमेंट सीट हियर। चलो हाँ, तो आप क्या बता रहे थे मुझे? कमेंट सीट हियर, सीट हियर, सीट हियर फर्स्ट। हाँ तो बताओ आप कहाँ क्या बता रहे थे? कैसे क्लाउड बनता है? जब क्लाउड टकरा जाती है ना, जब नल का पानी ऊपर चला जाता है ना, हाँ, तो नीचे बारिश आने लगती है। अच्छा। हाँ, जब और मछली भी आने लगती है। मछली कैसे आती है? क्लाउड से। क्लाउड से मछली आती है? हाँ, आपको मैंने बताया था। हाँ, अच्छा, मैं ही भूल गई थी। हाँ, अब भी भूल गई थी। हाँ। मम्मा, और आप ये टीका क्यों लगाई हो?
टीका? मैं टीका नहीं बेटू, ये सिंदूर है। जो मम्मा बेबी के पास डैडा से प्यार करती है ना, वो ये सिंदूर लगाती है। अच्छा। हम्म। और बात है? और क्या बात है? और कुछ बात नहीं है। मम्मा, क्या? मेरे पास और कुछ भी है। आपके पास और कुछ भी क्या है? अब मैं पढ़ाई कर लूँ अब माँ, क्या? मैंने कुछ लिया, एक कॉइन। क्या लाए हो? कॉइन। कॉइन है? कितने का कॉइन है? इसके पीछे कुछ लिखा है। क्या लिखा है इसके पीछे? क्या लिखा है? 2। अच्छा, 2 लिखा हुआ है। रेडी? रेडी 1 2 3 गो गो। फिर भी किट्टू पीछे हो गया। आ गए। किट्टू छोटा बेबी है ना, इसलिए पीछे रह जाता है ना। दूध भागता तो किट्टू वैसे भी जीत गया है ना। चलो आ जाओ, अब जीत गए बेटू। कम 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 कम। क्या क्या क्या? फिर से बोलना, क्या बोल रहे हो? समझ ही नहीं आ रहा। आगे देला मेहमान आ गया, चिंगम। चिंगम? ये तेरा मेहमान आ गया, चिंगम। क्या बोल रहे हो? फिर से बोलो। उसका मेहमान आ गया, उसके घर में चिंगम। हाँ बोलो तो फिर से। ये तेरा मेहमान आ गया मेरे घर पर, चिंगम। ये तेरा मेहमान आ गया मेरे घर पे, चिंगम। हाँ। यही तब से बोल रहा था। हाँ। मुझे तो समझ ही नहीं आ रही थी। बच्चे की लैंग्वेज बच्चे ने पहचाना कि किट्टू क्या बोल रहा है, इसकी टिया दीदी ने पहचान गई है ना। हाँ। ये तेरा मेहमान आ गया। बेटू, तुम ग्रुप में सबसे छोटे हो बेटा, तो तुम आराम आराम से चलो, नहीं तो आप गिर जाओगे ना। उधर से नहीं, इधर से जाओ। इधर स्टेयर से जाते